हेलो दोस्तों, नमस्ते। आप सभी को लेज़र टेकमनी चैनल में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है मनीष और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ T12D+iron स्टेशन। आप देख सकते हैं, इसकी अनबॉक्सिंग मैं करने जा रहा हूँ। ये देखिए T12D+iron स्टेशन, जो कि 72 वाट का है। आप देख सकते हैं 150 to 450 डिग्री सेल्सियस तक इसका टेम्परेचर आप बढ़ा सकते हैं दोस्तों। तो चलिए फटाफट इसको ओपन करते हैं। ये देखिए, सबसे पहले दोस्तों हमारे को इंस्ट्रक्शन गाइड मिल जाती है। ये देखिए, ये पूरा प्रोडक्ट है जो इसमें हमें मिलने वाला है। ये देखिए दोस्तों, इसमें हमारे को 2 बॉक्स मिल जाते हैं। तो हम बॉक्स को ओपन करते हैं, देखते हैं इसमें क्या आता है। दोस्तों जैसा आप देख पा रहे हैं, सबसे पहले हमारे को ये टिप मिल जाती है इसकी। ये देखिए दोस्तों, काफ़ी नुकीली अच्छी चीज़ है, बढ़िया। ये देखिए टिप T12D+ की। उसके बाद हमारे को मिल जाती है आयरन पेन, जो है आयरन पेन मिल जाता है। आप देख सकते हैं, ये हमारे को एक अर्थिंग केबल मिलती है, ग्राउंडिंग केबल साथ में, जो कि हम मेट में वगैरह किसी में भी टच कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं, जो आयरन पेन है बहुत ही स्पेशल दिया हुआ है, बहुत ही अच्छा। ये जो टिप है दोस्तों पूरी इसमें फिट हो जाएगी। ओके, ये दोस्तों आप देख सकते हैं जो मेन चीज़ है। ये देखिए दोस्तों T12D+, देख सकते हैं आप, T12 सोल्डरिंग स्टेशन। ये देखिए दोस्तों, वार्निंग लिखी हुई है। यहाँ पे आप देख सकते हैं पावर स्विच है, साथ में एक फ्यूज़ भी आता है। कभी भी कुछ शॉर्टिंग हो इलेक्ट्रिसिटी में तो ये फ्यूज़ ही उड़ेगा, आपका चेंज करने से वापस ओके हो जाएगा। यहाँ पे आपको वो ग्राउंडिंग केबल जो मैंने बताई थी यहाँ पे लग जाएगी। यहाँ पे पावर केबल आप लगा सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों चलिए फटाफट से इसको एक बार स्टार्ट करते हैं। इसके साथ में दोस्तों 1-2 चीज़ और बाकी रह रही है। ये देखिए दोस्तों, एक बॉक्स और जो है वो ये है। इसमें क्या आता है, इसमें इसका स्टैंड होगा। ये देखिए दोस्तों, इसमें हमारे को एक पावर केबल मिल जाती है, देख सकते हैं। एक पावर केबल मिल जाती है हमारे को, ये इसमें लग जाएगी। इसके बाद आता है हमारा ये स्टैंड। आप देख सकते हैं ब्लैक कलर में स्टैंड है। ये देखिए दोस्तों, ये आयरन का टिप क्लीन करने के लिए होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टैंड है, इसमें आयरन को हम रख सकते हैं। और इस साथ में ही ये छोटा सा मेट कवर दिया गया है, जो कि हम इस पर कुछ भी छोटा बड़ा सामान रख के सोल्ड कर सकते हैं हम। ये देखिए दोस्तों, तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं, ये जो टिप है ओपन करते हैं हम इसको।
ये देखिए दोस्तों, ये जो दोस्तों टिप दिख रही है इतनी बड़ी, इसी में एलिमेंट रहता है। बाकी का सिर्फ हमारे वोल्टेज के लिए पेन आता है। आप देख सकते हैं इस पेन में हम लगाने वाले हैं। ये आप देख पा रहे हैं पेन है। इस पेन में हम यहाँ पे दोस्तों यहाँ टिप को डाल देंगे। ये देखिए अंदर फिट हो गई है दोस्तों। ये टिप हमने लगा लिया है इस पर। अब हम इस पर सेट कर दिया है। ये दोस्तों यहाँ लग जाएगा, आप देख सकते हैं। इसका एक कट वाला भाग होगा, ये आपको ऊपर रखना है, इसमें लग जाएगा आपको। ये यहाँ पे टाइट हो जाएगा दोस्तों। ये देखिए कंप्लीटली फिट हो चुका है। अब हम इसमें पावर कोड लगाएंगे। चलिए इसको ऑन कर देते हैं दोस्तों। पीछे से आपको स्विच है वो ऑन कर देना है। ये देखिए दोस्तों स्टार्ट हो चुका है। अभी टेम्परेचर दोस्तों इस पे है, ये मैं 335 पे सेट किया है। आप देख सकते हैं कितना फास्ट हीटिंग ये बढ़ रहा है। ये देखिए दोस्तों 335 पे मैंने सेट किया था, 34 तक पहुंच चुका है। आप देख सकते हैं 334। ये देखिए दोस्तों हीट भी हो गया है। आपको चाहिए तो ये देखिए दोस्तों बहुत ही फास्ट इसका प्रोसेस है। ये देखिए काफ़ी एक्टिव हो चुका है। आसानी से हम इससे काम कर सकते हैं। देखिए दोस्तों एक सोल्डरिंग वायर आपको दिखा देता हूँ मैं। ये देखिए दोस्तों बहुत ही फास्ट है इसका काम। ये देखिए दोस्तों मतलब 10 सेकेंड आप मान के चलो, 10 सेकेंड में ये पूरा हीट हो जाएगा और आप काम शुरू कर सकते हैं अपना। बहुत ही फास्ट है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों आपको ये आयरन कैसा लगा कमेंट में बताइए। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप भी मंगवा सकते हैं ये आयरन स्टेशन, बहुत ही अच्छा, बहुत ही प्यारा है। OSS T12-D+, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों इसी के साथ गुड बाय।